हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल असीर। दोस्तों, ये मेरे पास MI का 5A सेट है जिसमें कि रिंगर प्रॉब्लम है, स्पीकर नहीं बोल रहा है। कस्टमर बोला कि इस पर स्पीकर नहीं बोल रहा है, तो चलिए हम चेक कर लेते हैं स्पीकर इसका। तो इसको सेटिंग में जाएंगे, इसके दोनों सेटिंग में, और इसको चेक करेंगे। तो फ्रेंड देख लीजिए, बिल्कुल स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है इसमें। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि स्पीकर के लिए क्या करना होता है। तो उससे पहले क्या चेक करेंगे आप, तो चलिए पहले इसको ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड देख लीजिए, मैं एक बैक पैनल हटा लिया इसका। अब यहाँ पर पेच लगे होंगे, इसको खोल लेंगे यहाँ से। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने ये हटा लिया है यहाँ से। अब फ्रेंड्स क्या करें, सबसे पहले हम स्पीकर चेक करेंगे रिंगर अपना, कि रिंगर हमारा सही है कि नहीं सही है। तो उसके लिए क्या करेंगे, मल्टीमीटर को लगाएंगे बजर मोड पर। देख लीजिए, मैंने बजर मोड पर लगा लिया है। अब इसको चेक करेंगे रिंगर को, रिंगर ठीक है या नहीं है। तो फ्रेंड देख लीजिए, बीप दे रहा है, रिंगर हमारा ठीक है। तो इस पे जो सप्लाई आती है PCB पे, तो अब हम चेक करेंगे इस पे सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही है। तो चलिए एक जो है ग्राउंडिंग पे रख लेंगे कहीं। तो देख लीजिए, हमने ग्राउंडिंग पे रख लिया है, और एक यहाँ PCB पे रख लेंगे। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, इस पर सप्लाई नहीं आ रही। यहाँ पर सप्लाई आएगी तभी रिंगर बोलेगा। तो इस पर सप्लाई नहीं आ रही है। और दूसरे पॉइंट पर देख लेते हैं, दोनों पे सप्लाई नहीं आ रही है। तो सप्लाई कहीं से मिस है। तो फ्रेंड चलिए इसको हम यहाँ से खोल लेते हैं, यहाँ पर रिंगर IC लगी होती है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड देख लीजिए, यहाँ सप्लाई हमने चेक की थी, सप्लाई नहीं आ रही थी। तो इस पट्टे में दिक्कत है कहीं से, जो पट्टा सप्लाई लगा होता है। तो दोस्तों क्या करेंगे आप, कि आप देखेंगे यहाँ पट्टे के पास एक रिंगर IC लगी होती है। देख लीजिए, ये रिंगर IC लगी होती है, इसके पास 2 कॉइल होती है जिसकी सप्लाई यहाँ से जाती है। तो फ्रेंड्स हमारी सप्लाई यहाँ नहीं मिल रही है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जंपर लगा देंगे इसमें। तो ये सप्लाई हमारी आ जाएगी, तो हमारा रिंगर काम करने लगेगा। तो फ्रेंड चेक करते हैं कौन सी 2 कॉइल है, यहाँ से जंपर लगाना है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, ये 2 कॉइल लगी है। तो मीटर पर देख लीजिए आप, सप्लाई आ रही है। तो हमें यहाँ से सप्लाई, दोनों कॉइल हैं ये, इनसे जंपर लगाना है, और जंपर लगाकर इस पर लगा देना है। तो ये हमारी सप्लाई यहाँ आ जाएगी। इसको जंपर कर लेंगे दोनों से। तो चलिए हम इसको जंपर काट लेते हैं और इस पर लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम इस पर जंपर लगा लेंगे कॉइल में। तो फ्रेंड देख लीजिए, हमने जंपर लगा दिए ये दोनों। अब उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, PCB पे दोनों पे सप्लाई हमें दे देना है। यहाँ पर सोल्ड कर देंगे इसको हम, तो रिंगर पे सप्लाई आ जाएगी। तो ये हमारी जो है स्पीकर बोलने लगेगा। तो चलिए इसको सोल्ड कर लेते हैं। तो फ्रेंड दोनों वायर हमने इसमें सोल्ड कर लिए हैं। तो अब रिंगर की सप्लाई इस पर आ जाएगी, तो रिंगर काम करने लगेगा। तो चलिए हम इसका ये लगा लेते हैं अड्डी, और इस पर आपको दिखाते हैं रिंगर लगा के कि कैसे काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो अब इसको चेक करते हैं। अभी तक स्पीकर की रिंगर की आवाज़ में नहीं आ रही थी, तो अब चेक करते हैं, जो हमने आपको पहले चेक करके दिखाया था। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो देख लीजिए, ये हमने इस पर सेटिंग पे आ गए, इसमें सॉरी हम आगे चले थे, तो इस पर सेटिंग पे आ गए। रिंगर इसका ठीक हो गया। तो आप जंपर लगाकर आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।